लंबे समय तक खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं, जैसे एलर्जीज, एस्थमा, एसिडिटी या फिर ट्यूबरकुलोसिस। खांसी दो तरह की होती है, या तो सूखी या गीली। अगर आपकी खांसी 2 हफ्तों से ज़्यादा चल रही हो तो आपके डॉक्टर आपको ब्लड टेस्ट या एक्सरे कराने के लिए कह सकते हैं। टेस्ट के हिसाब से आपको सही ट्रीटमेंट प्रदान कर सकते हैं।